ओके सो गाइस सबसे पहले तो ग्लिट्स विजन यूएसए में बहुत बहुत स्वागत है आपका. I just wanted to ask few questions. You know how, like, it's been not a lot of time you people have been started shooting together, but jitna bhi time hua, how has been the experience? He has a lot of work experience, you are the newcomer, so how has been the experience starting with you, Ankur? Yeah, of course, ye first set hai jisme mere liye sab log naye hain basically. To normally kya hota hai ki jo bhi shoot karte ho to usme koi friends hote hain kuch hote hain, but ye sab log pura fresh setup mila hai mujhe, production bhi aur jitne bhi actors, lekin mujhe bahut acha lag raha hai. Mujhe laga hi nahi ki main first time sabke sath kaam kar raha hu. New friends, yeah, new friends. Hum log sare bahut acche aur new friends बने हैं और या मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है सबके साथ. दिलजीत, व्हाट अबाउट यू? व्हेन यू गॉट टू नो, यू नो, अंगद, समवन हु हैज वर्कड अ सो लॉट, यू नो, स्पेशली टेलीविजन इंडस्ट्री, व्हाट वाज योर रिएक्शन? डेफिनेटली आई थिंक, यू नो, इवन व्हेन आई साइंड अप द शो, आई देयर एवरीबॉडी वाज अ नोन फेस एंड दे हैव डन अ लॉट ऑफ वर्क इन द इंडस्ट्री एंड इवन कुणाल फॉर दैट फैक्ट. एंड देन व्हेन आई गॉट टू नो दैट, यू नो, अंगद हैज बीन साइंड अप फॉर कुंदन जी, सो रियली आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू लर्न लॉट फ्रॉम एवरीबॉडी एंड इट्स अ जर्नी एंड आई थिंक it's been great working with him till now, right. And yeah, I'm expecting you know, good scenes, right. Okay, what is something which you have learned from me, you know, considering you have such lot of experience, agar itne jo main as an actor kuch bhi aap inse seekh paunga? Yeah, I mean, on the set, when he, you know, he gets on the set with the script and everything, he's very effortless, he's very quick, and bahut jaldi sab ekdam effortless, yeah. Improvisation is also really really on point. And what did you learn from me, you know, as a newcomer, you know, because yes, of course, yes. A newcomer also has a very definitely lot of energy, or कहीं ना कहीं हम लोग सारे बहुत ज़्यादा सीखते हैं, हर किसी से सीखते हैं. तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही डेडिकेशन है सब में. इनफैक्ट इनमें तो है ही है, क्योंकि वो हर एक चीज़ को बहुत डिटेलिंग में ना आप करती हैं, और उनको जहाँ लगे कि यस, ये नहीं कि जिसने जो बोल दिया वो कर दिया, ऐसा नहीं है. लेकिन हाँ, उनको खुद भी कैरेक्टर को लेकर बहुत ऑनेस्ट है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है चीज़ें एक्टर में. अच्छा, आखिरी कुछ सवाल पूछना चाहूँगी. द शो इज नोन ऑल्सो द ऑफ स्क्रीन बॉन्ड विद द एक्टर शेयर. कितना वेलकमिंग आपको फील हुआ, कितना एफर्ट आप लोगों ने लिया, यू नो, टू वेलकम, यू नो, व्हेनेवर अ न्यू कैरेक्टर कम्स? I think we are it's amazing whenever the new, you know, a new character comes in, because there are a lot of new characters coming in the show, and it just brings a new dimension to the show, and it's always fun working with them on set, so right. Yeah, it's like a family, I think. I don't know, unse puchna chahiye unko, mila ya nahi. definitely bahut hi acha laga mujhe jab maine join kiya, aur jaise ki maine bola ki main first time sabko mila hu, aur first sare fresh, mere liye pura setup hi fresh hai, to mere liye bahut amazing experience रहा है. अच्छा अंकित, एक बहुत ही difficult question, but we want you to be honest. ये जितने भी छह main characters हैं, सबसे अच्छा actor as an acting wise, just purely acting, no friends and all, कौन लगता है आपको अपने साथ से? मुझे actually honestly बोलूँ तो मुझे कुणाल लगता है. मुझे ऐसा लगता है कि जब भी वो सीन कर रहा होता है या फिर you know dialogue delivery कर रहा होता है, तो मुझे लगता है कि उसने कुछ पढ़ा ही नहीं है, वो ऐसे ही बोल दिया उसने कुछ, you know, तो he's very very natural. Right. And any of your scenes, you know, आपने जितने भी scenes अब तक shoot किए, what has been the most challenging scene where you have really help each other as an actor, ऐसा कुछ भी? हमारे सारे सीन्स बहुत चैलेंजिंग हैं, हो रहे हैं अभी तक. एग्जैक्टली, आई थिंक द ट्रॉली सीक्वेंस अभी जो लास्ट किया था, yes, वो यू नो शाउटिंग, yeah, the confrontation basically, where he is confronting me and I am giving it back, so I think that's a give and take. अगर वो नहीं हो पाएगा तो वो सीन वैसा नहीं निकलेगा. Okay, the last question would be, what is the best thing as an actor, as a friend, you have, if you can say anything to your fans, what would be that one thing about her and one thing about him? I think he is a very very simple and grounded person, and yeah, I think I really like that about thank him. Thank you, thank you so what much. मुझे संजरा जी में ये चीज़ अच्छी लगती है कि वो बहुत ऑनेस्ट हैं, अपने हार्ड वर्किंग बहुत है वो कैरेक्टर, जहाँ तक मैंने उनको नोट किया है अभी तक, क्योंकि अभी बहुत कम टाइम हुआ है हमें काम करते हुए, बट या मुझे ऐसा लगता है कि एक एक्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो, उसको कैरेक्टर को, यू नो, एक डीप में उसमें जाना. जी, ओके, लास्ट क्वेश्चन. वी ऑल नो दैट टाइम आएगा जब कुंदन और जो संजना का जो ट्रैक है वो खत्म होगा, बट एनीथिंग व्हिच यू वांट टू से अबाउट दिस टू कैरेक्टर्स कमिंग टुगेदर, क्या शो में नया मिलेगा, क्या लोगों को सीखने मिलेगा, देखने मिलेगा, एनीथिंग व्हिच यू वांट टू ऐड? आई थिंक इन दोनों कैरेक्टर्स, ये कैरेक्टर्स संजना की जिंदगी में कुंदन जी तो शुरू से ही थे, वो एंगेजमेंट करके ही एक साल का टाइम मांग के आई थी अकेडमी में, तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है आज ये चीज को, ये टॉपिक जो हम दिखा रहे हैं, दैट यू नो लाइक आई सेड कि इट्स नो
नोबडीज फॉल्ट, उनकी अपब्रिंगिंग ऐसी है और मेरी अपब्रिंगिंग ऐसी है. मेरा एक्सपोजर लाइफ में अलग रहा है. मैं अकेडमी में आई हूँ, मैं वहाँ जॉब करती हूँ. वो एक फैमिली यू नो रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं, जहाँ से मैं भी बिलोंग करती हूँ ऑब्वियसली, बट देन आई हैव गॉटन द एक्सपोजर. सो आई थिंक वो जो डिफरेंस है, वो कॉन्फ्लिक्ट, वो आज एग्जिस्ट करता है एक्चुअल में. इट्स रियलिटी ऑफ यू नो इन सर्टन पार्ट्स ऑफ इंडिया. सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट initiative, I think, to bring up this topic. Angad, you want to add on the same question? Yeah, yeah. वही जैसे बिल्कुल सही कहा इन्होंने कि एक बिल्कुल different सोच के लोग हैं जिनकी अपब्रिंगिंग बुरे नहीं है, लेकिन जैसे जिस तरह से फॉर एग्जाम्पल कुंदन के लिए उसकी मॉम जो है वो बहुत ज़्यादा हर किसी के लिए होती हैं, वो तो यहाँ पर भी होती हैं, बट ही इज़ लाइक अगर वो बुरा भी बोलेंगी तो हम लोगों को येस करना ही करना है. तो कहीं ना कहीं वो गलत नहीं है. वो रिस्पेक्ट करता है सबकी. इनफैक्ट लड़कियों के मामले में भी वो ऐसा नहीं है कि ये बुरी है इसको नीचे दिखाओ. उसको यह है कि नहीं, मर्द काम करते हैं क्योंकि उसकी कंडीशनिंग ही वैसी हो रखी है हमेशा से. तो एक किस तरह से ये सोच जो क्लैश होगी आगे, अगर जो अब जो ट्रैक आ रहा है आगे, उसका सिर्फ यही दिखाया कि सिड उसका बहुत अच्छा फ्रेंड बन गया, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो हैंग हो जाता है जब भी कुछ बात करता है. तो वो सिड उसको लगता है क्या बोला ये, क्या बोल क्या रहा है. यू नो एक दोस्त है बट सोच मिलती नहीं है बिल्कुल भी किसी की. I think thank you so much for you know showing us so much love and for all the characters and just keep the love coming. Yes, please. thank you so much. thank you so much. Yes, I'm all right.